बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू एयर ड्रॉप लेके आया हूँ। दोस्तों, आप लोगों ने वीडियो भी कंप्लीट देखना है और साथ में इस एयर ड्रॉप को आप लोगों ने मिस नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों ये 1 जनवरी को ये लिस्टेड हो जाएगी। ठीक है, तो आप लोगों ने इसको मिस बिल्कुल नहीं करना है, इसको ज़रूर आप लोगों ने ज्वाइन करना है। ठीक है, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों को हमारा टेलीग्राम का ग्रुप भी मिल जाएगा और साथ में एयर ड्रॉप का लिंक भी मिल जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों ने इन दोनों को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ठीक है, तो ये दोस्तों एयर ड्रॉप है। ठीक है, इसको आप लोगों ने ज्वाइन करना है। ठीक है, और स्टार्टिंग में दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये जो है, जैसे ही आप क्लिक करोगे ना लिंक के ऊपर, तो आप लोगों के सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले आप लोगों ने स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है। ठीक है, ये वाला स्टार्ट बटन है, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आप लोगों ने ये कैप्चा देना है। ठीक है, ये वाला कैप्चा यहाँ पे आप लोगों ने टाइप करना है। ठीक है, तो दोस्तों मैंने 2-3 दफ़ा गलत दिया था। ठीक है, तो ये इस तरह से हो गया। फिर बाद में दोस्तों ये वाला कैप्चा जो है मैंने ठीक से दिया था, तो फिर यहाँ पे मैंने टाइप किया और यहाँ से ये हो गया। ठीक है, तो दोस्तों सबसे फर्स्ट काम जो है आप लोगों ने करना क्या है कि यहाँ पे जो है दोस्तों आप लोगों ने इसका टेलीग्राम का जो ग्रुप है वो ज्वाइन करना है और साथ में चैनल भी ज्वाइन करना है। और इसके बाद जो है आप लोगों ने इसको ट्विटर पे फॉलो करना है और दूसरा जो है आप लोगों ने रीट्वीट करना है। ठीक है, 3 फ्रेंड्स को। इसके बाद आप लोगों ने सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो फ्रेंड्स यहाँ से आप लोगों से मांगेगा कि आपका ट्विटर का प्रोफाइल लिंक। तो आप लोगों ने ये वाला अपना ट्विटर का प्रोफाइल लिंक जो है आप लोगों ने कॉपी करना है और यहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, इसके बाद ये आपसे रीट्वीट लिंक मांगेगा जो आप लोगों ने रीट्वीट किया है। ठीक है, तो वो लिंक आप लोग कॉपी करें और यहाँ पे पेस्ट करें। ठीक है, जिस तरह से मैंने किया है। इसके बाद दोस्तों ये आपसे मांगेगा कि भाई आप अपना BNB वॉलेट जो है स्मार्ट चेन का वो यहाँ पे पेस्ट कीजिए। तो ये आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा दोस्तों, आप लोगों ने ट्रस्ट वॉलेट पे आना है। ठीक है, ट्रस्ट वॉलेट पे जैसे ही आप दोस्तों क्लिक करोगे तो अपना पासवर्ड आप लोगों ने टाइप करना है। ठीक है, पासवर्ड टाइप करने के बाद जो है यहाँ से जो है स्मार्ट चेन है। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला जो है आप लोगों ने कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आना है। ठीक है, एयर ड्रॉप पे आना है और यहाँ पे इसको पेस्ट करना है। ठीक है, ये वाला एड्रेस। तो दोस्तों जैसे ही मैंने पेस्ट किया तो यहाँ पे कंग्रेचुलेशन लिखा है। ठीक है, 150 के जो है कॉइन मुझे रिसीव हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे बैलेंस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 150 के, ठीक है, शेप कॉइन जो है मुझे रिसीव हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही मैंने एयर ड्रॉप के ऊपर क्लिक किया तो ये बोल रहे हैं कि एयर ड्रॉप विल बी एंड 20 तारीख। ठीक है, 20 तारीख को ये एंड होगा और इसका जो लिस्टेड टाइम है वो भी मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बताऊंगा। ठीक है, ये लिस्टेड हो जाएगा 1 जनवरी को। ठीक है, और बाद में एयर ड्रॉप का एंड जो है 20 तारीख को होगा। तो दोस्तों आप लोगों को इसको ज़रूर ज्वाइन करना है। और इसमें दोस्तों ये नहीं है कि रैंडमली जो है आपका नंबर आएगा। सब जितने भी लोग हैं जिसने भी ज्वाइन किया उन सब को दोस्तों यहाँ पे कॉइन जो है रिसीव होगा। ऐसा नहीं है कि कुछ को मिलेगा और किसी को नहीं मिलेगा, सबको दोस्तों यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, इसमें ये नहीं है। तो इसको आप लोगों ने मिस नहीं करना है, इसको ज़रूर ज्वाइन करना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, उस टाइम तक इजाज़त है, अल्लाह हाफ़िज़। और जो भी प्रॉब्लम है दोस्तों, इसलिए बोल रहा हूँ कि आप टेलीग्राम का ग्रुप है वो आप लोग ज्वाइन करना है। आप लोग जब इसको ज्वाइन करोगे तो जो भी प्रॉब्लम होगा आप बताइए, मैं इंशाल्लाह आपको गाइड करूँगा। ठीक है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं, उस टाइम तक मुझे इजाज़त दे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें फ्रेंड्स, अल्लाह हाफ़िज़।